Good morning children. So today we are going to discuss about the fourth equation of motion. So till now we have studied about first equation, second equation and third equation. So today we are going to discuss about the fourth equation of motion, right? So according to the fourth equation of motion, distance traveled in nth time is u plus a by 2 to n minus 1, right? So what is this? This is the distance traveled in nth second. Suppose there is a body which is moving from a particular distance O to a particular distance. Say suppose an object is moving from A to B and it is covering say a distance of 40 meter in a time interval of 17 seconds. Now what we want to know, we want to know that how much distance the body has traveled in the ninth second mein body ne kitna distance travel kiya. Ninth second ka matlab 8 aur 9 ke beech mein usne kitna distance travel kiya. So the fourth equation of motion tells us the distance travel in nth interval of time or nth second, us particular second mein बॉडी ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, दैट इज डिसाइडेड बाय द फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन. नाउ इन ऑर्डर टू प्रूव फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन वी हैव टू वेज. फर्स्ट इज टू फाइंड इक्वेशन ऑफ मोशन यूजिंग कैलकुलस मेथड एंड सेकेंड इज बाय सिंपल अर्थमेटिक हाउ वी कैन कैलकुलेट द डिस्टेंस कवर्ड इन nth सेकेंड. सो वी विल डिस्कस बोथ ऑफ देम. dn रिप्रेजेंट द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth टाइम, nth सेकेंड u is the initial velocity of the body, a is the acceleration of the body and n is that particular nth second. n kya hai? n wo nth second hai. 5th second, 7th second, 17th second, us particular second mein body ne kitna travel kiya, that n will tell us, right? So now we are going to prove this. First we will prove it by arithmetical method, right? So calculus method we will discuss later. So we know that distance traveled in n seconds, total distance n second mein kitna travel karegi body, let us name that as sn. sn is un plus half a n square. Let us name this as equation 1. Now suppose we replace n by n plus 1, हमें 9th second का distance चाहिए. हमने क्या किया, total 9 second में इतना distance travel हुआ, total 8 second में इतना distance travel हुआ. तो distance travel in 9th second के लिए हम क्या कर सकते हैं, total distance travel in 9th second minus total distance travel in 8 seconds, that is ये कोई distance है और हमें 9th सेकंड में कितना ट्रेवल किया, हम निकालेंगे टोटल डिस्टेंस ट्रेवल इन 9 सेकंड्स एंड हम निकालेंगे टोटल डिस्टेंस ट्रेवल इन 8 सेकंड्स. 8 सेकंड में इतना किया और 9 सेकंड में इतना किया, तो ये वाला जो डिस्टेंस है ये क्या निकल के आएगा, ये निकल के आएगा डिस्टेंस ट्रेवल इन nth सेकंड. 9th सेकंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो सपोज sn इज un plus an स्क्वायर, अप्लाइंग द सेकेंड इक्वेशन ut plus half at square. अभी इससे पहले वाला सेकेंड अगर हम लेना चाहते हैं तो n की जगह हमें क्या रखना पड़ेगा, n माइनस 1. वेरी गुड, चेंजिंग n बाय n माइनस 1, दैट इज u n की जगह क्या आ जाएगा, n माइनस 1 प्लस हाफ a, n की जगह यहां क्या आएगा, n माइनस 1 का स्क्वायर. इक्वेशन 2, व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth टाइम, लेट अस से इट इज dn. इट विल बी एस एन माइनस एस एन माइनस 1. एनथ सेकेंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल किया माइनस उससे पहले वाले सेकेंड में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, राइट? सो लेट अस कैलकुलेट दिस. यू एन प्लस हाफ ए एन स्क्वायर माइनस, इसको खोल लेते हैं ब्रैकेट को, यू एन माइनस यू प्लस हाफ ए, इसका स्क्वायर खोलेंगे, एन स्क्वायर प्लस 1 माइनस 2 एन, राइट? यू एन प्लस हाफ ए एन स्क्वायर माइनस यू एन माइनस यू प्लस, इसका मल्टीप्लाई करेंगे, हाफ ए एन स्क्वायर प्लस हाफ ए, हाफ की मल्टीप्लाई टू एन से होगी तो क्या आएगा, माइनस ए एन. टू एन टू इज
cancelled out, right? Opening this bracket also, un plus half an square, ये minus बाहर है, minus un, ये sign change हो जाएगा, plus u, minus half an square, minus half a plus an, right? So let us see what all will cancel out. Un minus un plus an square minus an square. What remains here is, क्या बचेगा, u minus half a plus an, ये term बचती है. A यहां पे भी है, A यहां पे. Let us take A common, u plus a by 2. यहां पे 2 नहीं है तो हम क्या मानेंगे, 2 से मल्टीप्लाई और 2 से डिवाइड. और क्या करेंगे, यहां पे 2a कॉमन ले लिया, राइट, नहीं, a by 2 कॉमन ले लिया, a by 2, यहां पे 2 नहीं था तो हमने 2 से मल्टीप्लाई, 2 से डिवाइड कर दिया. सो लेट अस से a by 2 मैंने कॉमन ले लिया, क्या बचा यहां पे, माइनस वाला टर्म मैं बाद में लिखूंगी, प्लस वाला पहले लिखूंगी बिकॉज आई हैव टेकन प्लस. सो a by 2 कॉमन ले लिया, क्या बचा यहां पे, 2n. यहां पे a by 2 कॉमन आ गया, क्या बचा, माइनस वन. दिस इज द रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन. सो व्हाट इज द रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन, रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन इज dn, डिस्टेंस ट्रेवल इन nth इंटरवल इज u प्लस a by 2 इंटू 2n माइनस 1. u प्लस a by 2 इंटू 2n माइनस 1 इज द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth इंटरवल ऑफ टाइम, सॉरी, nth सेकेंड. दिस इज द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth सेकेंड, राइट. प्रोसीडिंग नाउ, द सेम थिंग वी विल कैलकुलेट फॉर यूजिंग, वी विल कैलकुलेट इट फॉर डिस्टेंस ट्रेवल इन nth इंटरवल ऑफ टाइम बाय अप्लाइंग द कैलकुलस मेथड. इस नॉर्मल मैथ से हमने सॉल्व किया, नाउ वी विल फाइंड द सेम एक्सप्रेशन यूजिंग द कैलकुलस मेथड, राइट. नाउ हाउ टू सॉल्व इट यूजिंग अ कैलकुलस मेथड, वी नो वेरी वेल दैट सेम एक्सप्रेशन बाय कैलकुलस मेथड, राइट. सो वी नो दैट वेलोसिटी इज ds by dt, राइट. इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इज गिवन बाय रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम. सो ds विल बी v dt, बट अकॉर्डिंग टू फर्स्ट इक्वेशन v इज इक्वल टू u प्लस at. सो ds विल बी u प्लस at इंटू dt. तो व्हाट इज ds, ds इज u dt प्लस at dt. इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड्स, अभी हम s को हम जब कर रहे हैं इंटीग्रेट, तो s के लिमिट्स क्या होंगे, n टू n माइनस 1, राइट, और n माइनस 1 टू n, फोर्थ से फिफ्थ सेकेंड, एट्थ से नाइन्थ सेकेंड. तो ds को जब हम इंटीग्रेट करेंगे, सो लिमिट्स विल बी s n टू s n माइनस 1, s n टू s n अपर लिमिट माइनस लोअर, नो, s n माइनस 1, सॉरी, टू s n, यस, लोअर टू हायर, s n माइनस 1 टू s n. यहां पे क्या कॉमन है, क्या कॉन्स्टेंट आएगा, u, इंटीग्रेशन ऑफ dt. टाइम हमने कितना लिया है, टाइम हमने लिया है n माइनस 1 टू n. तो dt की लिमिट्स क्या होंगे, n माइनस 1 टू n. इसी तरह से यहां पे क्या कॉन्स्टेंट आएगा, a, इंटीग्रेशन ऑफ t dt, फिर से टाइम कितना, n माइनस 1 से n, राइट. इंटीग्रेट, ds का इंटीग्रेशन विल बी s, सो वी कैन राइट इट एज s n माइनस 1 टू s n इज u, dt का इंटीग्रेशन इज t, सो अगेन n माइनस 1 टू n प्लस a, t का इंटीग्रेशन t की पावर 1 प्लस 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 1, सो t का इंटीग्रेशन हो जाएगा हमारा t स्क्वायर बाय 2 लिमिट्स n माइनस 1 टू n. Proceeding, upper limit minus lower limit, that is Sn minus Sn minus 1. Is this visible? Yes. So, u, dt ka integration is t, u into upper limit minus lower limit, n minus 1, right? Plus, a by 2 constant, kyunki ye 2 kya hai? Constant, t square mein hum limit rakhenge. Matlab, n square minus n minus 1 ka square, right? Proceeding. Sn minus Sn minus 1, ये है distance travel in nth interval of time. That is what we are supposed to find, u. यहाँ पे देखो, n minus n plus 1.
ये माइनस खोल दिया, ये माइनस एन प्लस एन कैंसिल, ये प्लस हो गया, प्लस ए बाय टू, यहाँ पे देखते हैं एन स्क्वायर माइनस माइनस खोल दो यहाँ पे, ए प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगेगा यहाँ पे, सो व्हाट विल कम हेयर, एन स्क्वायर प्लस वन, बाहर माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस वन, अंदर आएगा माइनस टू एन, बाहर माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस टू एन, राइट, एन स्क्वायर कैंसिल आउट, व्हाट रिमेन्स हेयर, डी एन इज इक्वल्स टू, यहाँ पे क्या बचा, यू बचा, यू प्लस ए बाय टू की मल्टीप्लाई टू एन माइनस वन में, ए बाय टू की मल्टीप्लाई टू एन माइनस वन में, सी वी आर गेटिंग द सेम एक्सप्रेशन दैट वी हैव गॉट बाय द अर्थमेटिक नॉर्मल सब्ट्रैक्शन मेथड, सो द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth इंटरवल nth सेकेंड, द डिस्टेंस ट्रेवल इन nth सेकेंड इज गिवन बाय यू प्लस ए बाय टू टू एन माइनस वन, वेदर यू सॉल्व इट बाय कैलकुलस मेथड और यू सॉल्व इट बाय मैथमेटिकल सिंपल सब्ट्रैक्शन मेथड, राइट, सो डिस्टेंस ट्रेवल इन nth सेकेंड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वेन वी आर सॉल्विंग द न्यूमरिकल्स बेस्ड ऑन से अ बॉडी कवर्स 20 मीटर इन फिफ्थ सेकेंड एंड 26 मीटर इन नाइन्थ सेकेंड, कैलकुलेट द डिस्टेंस ट्रेवल इन 8.5 सेकेंड, सो देयर वी कैन इजिली फाइंड यू एंड ए, वी कैन फॉर्म टू इक्वेशंस एंड फाइनली वी कैन पुट द वैल्यूज एंड हेंस वी कैन सॉल्व द न्यूमरिकल्स, सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस.